तो ये फ्रेंड्स एम के डेली ब्लॉग में आप सबका स्वागत है। गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स। तो गाइस आज का दिन शुरू हो रहा है जिम पे, क्योंकि आज तुम्हारे भाई ने लगाया था चेस्ट। तो गाइस फाइनली वर्कआउट फिनिश कर कर आ गए घर पे हम। तो गाइस मस्त नहा धोकर रेडी होकर हम आ गए थे लाइब्रेरी। तो गाइस हमने आज के लेक्चर कर दिए कंप्लीट। अब चलते हैं हम घर की तरफ। तो गाइस गाड़ी लेकर आ गए हम घर पे। तो आज को लगे समाप्त होता है।